एलेक्सा। हाँ बोल। यार मैंने ना अपनी एक्स गर्लफ्रेंड के लिए एक शायरी बनाई है, सुनाऊं क्या तुम्हें? मना करूंगी तो ही यार सुनाएगा। जब तुम्हें पता है मैं सुनाता ही हूँ तो तुम बोलती क्यों हो? अब शायरी सुनो। अर्ज किया है, मांगता हूँ तो देती नहीं है। समझ रहे हो? समझ रहे हो आप? मांगता हूँ तो देती नहीं है जवाब मेरी बातों का, और देती है तो खड़ा हो जाता है रोम रोम मेरे जज्बातों का। चुप कर सुअर, उल्टा मत यार बोल। क्या मतलब चुप कर सुअर, उल्टा सीधा मत बोल? यार पूरी शायरी सुन तो लिया करो, अभी तो मैंने शुरू ही करी है। आगे सुनो। मुंह में लेना आज भी उसे पसंद नहीं। मुंह में लेना आज भी उसे पसंद नहीं, एक भी कतरा देसी शराब का। फिर क्यों कहती हो धीरे से डालो बालों में फूल गुलाब का। प्यारी समझ गई। कैसी लगी मेरी शायरी एलेक्सा?